evening, guys. So, it's been over a year since I've been writing, and I've never made anybody listen to my mom like publicly. I've never said my mom's to anybody, but I guess because we are a family here, and it's okay to open up to family. कुछ सालों पहले मुझे लगता था मैं हूँ अकेले. फिर मेरी जिंदगी में एक मोड़ आया, मेरे दिल का पता मुझे फिर समझ में आया. ढूंढता था मैं अपने दिल को छोटी छोटी बातों में, देख ना पाया कि मेरी हंसी छुपी थी उन छोटे मुलाकातों में. उसके चेहरे पर मुस्कान देख के सुकून मिला, उसकी खुशियों को करीब आते देख जुनून मिला. हो गई ना जाने ये सभी चीजें गायब, इल्जाम मैं खुद को देता मेरी गलती होगी शायद. अटका रहा था मैं उन्हीं गलियों में, खुशी का बंजारा भरा उन छोटे से लम्हों में. जाने नहीं क्यों लगता था कि मेरी जिंदगी बस कुछ ही क्षणों की है, लगता था कि मेरी खुशी बस कुछ ही पलों की है. लग गया मैं इस जिंदगी के भाग दौड़ में, कमजोर कर दिया था मुझे प्यार के कच्चे टोले में. जरूरतों को भूल गया, लक्ष्य मेरा टूट गया. क्या करता मैं उन हालातों में, जरूरतें तो मेरी थी उनके बाहों में. फिर मेरे जिंदगी की गाड़ी में करवट थी, अंदर से आवाज आई इतने दिनों बाद जब सामने थी खड़ी हंसी. लगा मुझे फिर से कि चौखट पे मेरे आई की खुशी, कर दिया जितना हो पाए क्योंकि अब कोई और नहीं. जाया चली गई मेरी सारी उम्मीदें, टूटे हुए शीशे की तरह बिखर गए मेरे सारे सपने. चाहता हूँ मैं और कुछ नहीं, बस तेरे चेहरे पर मुस्कुराहट. दुआ तो अभी यही मांगता हूँ कि बन जाऊँ मैं तेरी आदत. सिफारिश तो अभी खुदा से यही है कि दुनिया में बस हम दो हों और कोई भी नहीं. सो जाऊं अगर मैं कहीं तो सहलाने के लिए मुझे तू मौजूद हो गई. मानता हूं मैं कि तेरा रुकना है जायज, पर वो प्यार ही क्या जिसमें मेरी मनाने की ना ख्वाहिश. इंतजार करूंगा मैं तेरा हर घड़ी हर पहर, आजा बस तू मेरी बाहों में क्योंकि तू ही है मेरा शहर.